अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, प्यारे व्यूअर्स, मेरे प्यारे प्यारे फ्रेंड, मेरे चाहने वाले। आज मैं आपके लाई हूँ चिकन के टिक्के। आज मैं आपके लिए बनाऊंगी चिकन के टिक्के, जिसके लिए मुझे 1 किलो चिकन, हल्दी, कुटी और पिसी दोनों मिर्चें, 1 टेबल स्पून नमक और आधा किलो दही चाहिए। मैं इन सब चीज़ों को इस चिकन में मैरिनेट कर दूंगी। ये मैंने चिकन को मैरिनेट कर दिया है सारे मसाले लगा के। अब हम इसको 6 से 8 घंटे के लिए फ्रिज में रखेंगे या फिर ओवरनाइट इसको लगाएंगे, रात में लगाएंगे, फिर दूसरे दिन सुबह में टिक्के बनाएंगे। अभी मैंने मैरिनेट कर दिया और मैं इसको कर दूंगी फ्रिज में पैक करके 8 घंटे के लिए। उसके बाद इसका प्रोसेस शुरू होगा पकाने का। ये हमारी चिकन है जो हमने 8 घंटे मैरिनेट करके रखी थी। अब हम इसको पतीली में कन्वर्ट करेंगे और इसको चूल्हे पे रख के आधे घंटे नॉर्मल आंच पे पकाएंगे। चिकन गल जाएगी। उसके बाद इसके अंदर हम थोड़ा सा घी डाल के उसको भूनेंगे। अब मैं इसको पकाने की तैयारी कर रही हूँ। अब हमारी मुर्गी आधे घंटे से पक रही है। ये देखिए इसकी ये शक्ल हो गई है। इसका पानी खुश्क होने वाला है तो हम इसमें ही डालेंगे घी। 1 कटोरी घी जाएगा इसके अंदर। अब हम इसको थोड़ी सी तेज आंच पे भून लेंगे। अब हम इसको तेज आंच पे भून लेंगे। ये देखिए हमारा टिक्का चिकन तैयार है। ये हमने इसके साथ नींबू रखा है। जब आप खाएंगे तो इस नींबू को इसके ऊपर निचोड़ लेंगे। ये हमारे पास रायते का दही तैयार है। ये नमक है हमारे पास, ये इसमें डाला हमने। ये हमने इसमें चटनी डाली। अब हम इसको, ये हमारा रायता तैयार है टिक्के के साथ। निहायत ही लजीज टिक्के तैयार हैं। आप इसको खाएं, मुझे दुआओं में याद रखें, ट्राई करें, लाइक करें, कमेंट्स करें। अल्लाह।